इस चैनल पर हम आपके लिए रहस्यमय और स्वास्थ्य संबंधी सभी बातें लेकर आते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं, जिससे हमारी आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन मिले आपको सबसे पहले। शुरू होने ही कई प्रकार की मौसमी बीमारियां फैलने शुरू हो जाती हैं, जिसमें सबसे आम समस्या सूखी खांसी और कफ यानी बलगम वाली खांसी। कफ वाली खांसी कुछ दिन बाद अपने आप ठीक हो जाती है, लेकिन सूखी खांसी काफ़ी तकलीफ पैदा कर सकती है। बार बार सूखी खांसी होने पर गले में खराश हो सकती है, यहाँ तक कि दमा की शिकायत भी हो सकती है। इस समस्या से बचने के लिए वैसे तो बाजार में कई प्रकार की दवाइयाँ मिल जाती हैं, लेकिन ज़्यादातर दवाइयों का इस्तेमाल करने पर भी खांसी बनी रहती है या कुछ दिन ठीक होने के बाद भी ऊपर रहती है। लेकिन आयुर्वेदिक में कुछ ऐसे औषधियाँ बताई गई हैं जिनका सेवन करने से सूखी खांसी या बलगम वाली खांसी में जल्द छुटकारा मिल जाता है। अदरक के आयुर्वेदिक में ढेर सारे रामबाण नुस्खे बताए गए हैं, जिनका उपयोग करने से कई प्रकार की बीमारियों से छुटकारा पाया जा सकता है। सूखी खांसी और बलगम वाली खांसी होने पर एक छोटा टुकड़ा अदरक गुड़ के साथ मिलाकर मुंह में रख धीरे धीरे चबाएं। इस उपाय को 1 से 2 दिन तक पर करें। 100% सूखी खांसी और बलगम वाली खांसी दोनों दूर हो जाती है। उम्मीद करता हूँ दोस्तों यह जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करना ना भूलें और शेयर ज़रूर करें। किसी भी तरह की मदद अथवा सुझाव के लिए हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करें।